तेरी बात करते करते दिन ढल जाए, पर थकान कभी महसूस नहीं होती। दिल ने तुझे महबूब भी माना, और खुशी का एक पैगाम भी समझा। तेरी याद एक मीठी हवा सी, हर वक्त दिल को ठंडा करती थी। तेरी कुर्बत से गीत निकलते दिल से, हर सांस तेरे नाम की लगती। जो पल तूने मेरे साथ हंसी थी, वो आज भी महफिलों सा चमकता। तेरी एक नजर से रूह महकी रहती, हर लम्हा हसीन लगता था। तेरे साथ वक्त रुक जाए, हर सेकंड एक ऐसा लगता। तेरी दोस्ती भी प्यार जैसी लगी, तेरी मोहब्बत तो जन्नत सी लगती। ओ